सो गाइज, जैसा कि आपको पता होगा मैं बजीज पैरोट पालता हूं और बजीज पैरोट की ब्रीडिंग कराकर दोस्तों उनके ढेर सारे बच्चे और अंडों को इस कॉलोनी में लेता हूं दोस्तों। तो यहां पर हमारे पास बहुत सारे बजीज पैरोट पले हुए हैं, पर कई दोस्तों के कमेंट आ रहे हैं और वो ये कह रहे हैं कि सर आप इन बर्ड्स को रिलीज कर दीजिए। एक कमेंट और आया कि सर क्या हम इन्हें स्काई में रिलीज कर सकते हैं। देखिए दोस्तों, आज आपके डाउट को मैं पूरी तरह से क्लियर कर दूंगा। अगर आप अपने बजीज पैरोट को इंडिया के नेचर में रिलीज करेंगे, क्योंकि ये यहाँ का परिंदा नहीं है, ऑस्ट्रेलिया में ये बहुत सारी तादाद में पाए जाते हैं। अगर हम इन्हें वहां पर रिलीज करते हैं तो ये वहां पर जिंदा रह सकते हैं, पर इंडिया के नेचर में अगर हम इन्हें रिलीज करेंगे तो इनके साथ दो प्रॉब्लम आएंगी। सबसे पहली प्रॉब्लम तो ये आएगी कि अगर ये बजीज आसमान में उड़ता है तो इन्हें कोई भी बड़ा बर्ड 2 मिनट में पकड़कर खा जाएगा। सबसे बड़ा प्रॉब्लम तो यही है, और इससे बड़ी